हेलो व्यूवर्स। तो आज तो नया वीडियो लेके हम आ रहे हैं। आज करेंगे हम लोग एक नया साइकिल का अनबॉक्सिंग, जो है जैन कंपनी का प्रीमियम, बहुत प्रीमियम में आता है। तो मॉडल देखेंगे कौन सा मॉडल आज फिटिंग हो रहा है। तो ये मॉडल आपका जैन का है, जैन का TCR एडवांस 3 डिस्क। तो ये आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। साइकिल का एक बार कलर देख लीजिए आप लोग, बहुत प्रीमियम कलर है, तो ग्लॉसी है, बहुत ग्लॉसी कलर है। इधर आपको बहुत अच्छा बहुत प्रीमियम क्वालिटी का साइकिल मिल जाएगा, बहुत बढ़िया साइकिल है। इधर आपको हर टाइप का मिल जाएगा, हर टाइप का 91 हो गया, फिनिक्स, सनक्रॉस, रोडियो, जायंट, पॉलीगॉन, सब बहुत तरह का ब्रांड है इधर। वो भी आपको सब अवेलेबल इधर मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में आपको हम नंबर दे देंगे दुकान का। तो गाइस देखिए, फाइनली साइकिल पूरा रेडी हो गया है। तो साइकिल का भी देख लीजिए आप, बहुत अच्छा साइकिल है, बहुत अच्छा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले और एक वीडियो के साथ। तो देखते रहिए ये चैनल, और लाइक और कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।